की कड़कती हुई बिजली और ये जंगल का घोर घुप सन्नाटा। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं एक ऐसी भयानक कहानी जिसे सुनकर आपकी रूह कांप उठे। अबे अनबॉक्सिंग की वीडियो है कुछ भी। हाँ तो अनबॉक्सिंग शुरू कर देते हैं। तो करना। तो हे गाइस, आज हम आपके लिए लेकर एक वीडियो जिसमें हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं जेब्रोनिक्स के मैक्स प्रो V2 प्रीमियम मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड की। तो चलिए आरंभ करते हैं। हाँ ये कर लो पहले। गाइस, जेब्रोनिक्स एक भारतीय कंपनी है जो अपने ज़्यादातर प्रोडक्ट भारत में ही बनाती है। बात करें इसके पैकिंग की तो वो कुछ खास तो नहीं है, लेकिन हमें तो प्रोडक्ट से मतलब है। और ये रहा हमारा प्रोडक्ट जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे। चलिए इसे पैकेजिंग से बाहर निकालते हैं। और हाँ, वीडियो में आगे आपको मैं इस कीबोर्ड की स्पेसिफिकेशंस और अलग अलग LED मोड्स कैसे एक्टिवेट करते हैं वो भी बताऊंगा। अच्छा चलिए फोम्स हटा देते हैं इसके। 2 hours later. की रिमूवल टूल ये हटा देते हैं। प्लास्टिक कवर, थोड़ा क्लोजअप लुक है ये कीबोर्ड का, देख लीजिए। इसमें 104 मैकेनिकल कीज है which has also included 12 multimedia keys which is actually good, you know। नहीं। और बात करें कीबोर्ड के बैक की तो यहाँ पर आपको दिए गए हैं 2 रिट्रैक्टेबल हिंजेस या यूँ कहें स्टैंड्स। और साथ ही बात करें हम यहाँ पर केबल की तो ये एक ब्रेडेड केबल है इंक्लूडिंग USB गोल्ड प्लेटेड कनेक्टर, और इसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अच्छा। बॉक्स के अंदर हमें जो कीबोर्ड के अलावा 2 और चीज़ें मिलती है वो हैं इसके की रिमूवल टूल्स जो आपको हेल्प करते हैं इजी की रिमूवल में, विच इज़ ऑल्सो वेरी गुड क्योंकि आपको उंगलियों से खींच कर कीज़ निकालनी नहीं पड़ेगी सफाई के बाद। तो चलिए इस कीबोर्ड को ऑन करके भी देख लेते हैं, देखते हैं कैसा लगता है, जिसका हमें बेसब्री से इंतज़ार था। नहीं। और भैया मैकेनिकल कीबोर्ड की जो साउंड है ना वो अपने आप में काफ़ी सेटिस्फाइंग है। बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की, तो ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों जगह पर ये अवेलेबल है। ऑफलाइन प्राइस की बात करें तो आपको ये अप्रॉक्सीमेट मिल जाएगा 3199 रुपये के आसपास। कीबोर्ड आपको अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट जैसे ऑनलाइन ई-कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स पर भी मिल जाएगा, जहाँ पर ये आपको अप्रॉक्स 3700 के आसपास पड़ेगा। और उसका लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और मुझे पता है कि इसको देखने के बाद आपको भी परचेज़ करने का काफ़ी मन हो रहा है। नहीं। लेकिन अगर मैं मेरी बात करूँ तो मुझे तो ये जेन्युइनली काफ़ी पसंद आया है। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।